स्टार्ट। नमस्कार, नाम हरीश ठाकुर, डिस्ट्रिक्ट मंडी, हिमाचल सराय से बिलोंग करता हूं। हम पूरे भारत में लोगों को वैदिक नाइन के बारे में जागरूक करते हैं। ये फूड सप्लीमेंट है। आइए, यहाँ सिलीबागी में दीदी को हमने पैकेज दिया था, इन्हीं से जानते हैं। इन्होंने इसको यूज किया, सेवन किया, रेगुलर यूज कर रहे हैं और इनको कितना फायदा हुआ। अगली आवाज दीदी की। दीदी आप अपना नाम बताएं। और नमस्कार जी, मेरा नाम डोलमा देवी है, मैं सिलीबागी से। और मैं 8 साल से दवाई खा रही है। अच्छा, 8 साल से दवाइयाँ खा रहे थे हाँ आप? जी। ओके। मेरे को बहुत दर्द होता था, सांस ऊपर आता था, यहाँ हार्ट में दर्द होती थी। अच्छा, और हार्ट सिर में प्रॉब्लम। दर्द होती थी और मैं सांस नहीं ले पाती थी। अच्छा क्योंकि चढ़ाई में चढ़ना तो बहुत दर्द होती थी मेरे को। अच्छा, जब से आपने ये पैकेज यूज किया हाँ तो जी, आपको कितना फायदा हुआ इसको? बहुत फायदा हुआ। जब से दवाई ली मैंने तब से बहुत फायदा हुआ। मैंने तो दवाई भी, शिमले की दवाई भी बंद कर दी है। अच्छा, बहुत टेस्ट लिए मैंने। टेस्ट भी बुरा हाल ले लिए? हाँ, हार्ट का टेस्ट लिए, एक्सरे निकाला, अल्ट्रासाउंड निकाले, बहुत टेस्ट लिए। 8 साल से जो आप दवाइयाँ खा हाँ रहे थे रेगुलर, वो दवाइयाँ पेन किलर जो भी आप खा रहे थे वो हाँ छोड़ जी। छोड़ चुके हैं अभी आप? हाँ, अब तो छोड़ चुकी हूँ सब मैं। के सब छोड़ दिए? हाँ जी, अब कोई भी एक दवाई नहीं लेती मैं। अब कैसा महसूस कर रहे हैं आप अब इसमें? तो बहुत अच्छा है, बहुत। जो 8 साल से मेरे को फायदा नहीं हुआ, अच्छा, वो तो 3 महीने में फायदा हो गया मेरे क्या को। बात है। ओके, हाँ अब जी। आप लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं? मैं ऐसा बोलना चाहती कि जिनको ऐसे दर्द है, भाई कहीं ऐसा मत फालतू खर्चा मत करो। इसको ले और बहुत अच्छा होगा। ओके, थैंक यू दीदी। नमस्ते। ये थे दीदी सिलीबागी से थे और काफी प्रॉब्लम से जूझ रहे थे। 8 साल से दवाइयाँ खा हाँ रहे जी। थे और आज दवाइयाँ छोड़ चुके हैं सारी हाँ की जी, सारी? बहुत। दवाइयाँ भी छूट सारी गई। छोड़ चुकी और जो मैं। दवाइयों पे आपका? मैं बहुत रोती थी पहले। ओके। जब मैं दवाई खाती तब ठीक होती थी। जब दवाई छोड़ जाती है, एक डोज भी छूटती तो बहुत दर्द होती थी मेरे को ओके, दवाइयों हाथ पे में। कितना पैसा आप खर्च कर चुके थे? 4 लाख तक खर्च किया 4 मैंने। लाख खर्च करने हाँ के जी। बाद आपको 3-4 हजार एक महीने में साथ ले महीने के जाती मतलब थी मैं। 3-4 हजार हाँ शिमले जी। आपको ले हाँ जाने ही जी, पड़ते थे? वो भी ओ- ऐसे कंजूसी में। ओके, खाना भी एक रात को खाती थी, दूसरी रात को खाना क्या बात खाती है थी दीदी। मैं। चलो, अब आप बिल्कुल इतने फिट हो चुके ना? थी मैं, मजबूर थी, बहुत थी। ओके, एक तो मेरी मम्मी भी बीमार थी, बहुत ऐसे करती थी चलो मैं कोई नहीं, खर्चा। ठीक है दीदी, शुक्रिया आपका। आपको ओके, जितनी प्रॉब्लम थी वो ठीक हो ठीक है। चुके हैं और हाँ हम जी, आपके अब बहुत भविष्य की ठीक है। कामना करते हैं। हाँ जी। दोस्तों, ये एक सुपर फूड है, आप इसको यूज करें। ये कोई दवाई नहीं है, ये हमारी ऑल बॉडी में काम करता है, डिटॉक्स का काम करता है। सुपर फूड है, इसको आप भी यूज करें ताकि आप भी स्वस्थ रहें और आपकी फैमिली भी स्वस्थ रहे। तो थैंक यू सो मच। ओके।